हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए 2 BHK बहुत ही शानदार सा फ्लैट जो कि मिलता था आपको नियरेस्ट नवादा मेट्रो स्टेशन। यह हमारा लिविंग एरिया, यह हमारा टीवी पैनल। दिखाते हैं आपको हमारा कॉमन वॉशरूम। यह हमारा कॉमन वॉशरूम रहने वाला है। यह हमारा किचन स्पेस। दिखाते हैं आपको हमारा बेडरूम। यह हमारा फर्स्ट बेडरूम अटैच बालकनी बाथरूम के साथ। इसमें आपको अलमीरा मिलने वाली है। दिखाते हैं आपको हमारा सेकेंड बेडरूम। यह हमारा सेकंड बेडरूम, इसमें भी आपको अलमीरा और टीवी पैनल मिलेगा। यह था हमारा 2 BHK फ्लैट। अगर आप इस फ्लैट को अपना बनाना चाहते हैं दिए गए कॉन्टैक्ट पे कॉल करें, हमारे ऑफिस में विजिट करें। हम आपको 90% लोन उपलब्ध करवा के देते हैं। थैंक यू।